नमस्कार साथियों, आज है 13 फरवरी और आज हम मना रहे हैं राष्ट्रीय महिला दिवस। भारतीय राष्ट्रीय महिला दिवस हर साल 13 फरवरी को सरोजिनी नायडू की जयंती के रूप में मनाया जाता है। सरोजिनी नायडू भारत की प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी और एक बहुत प्रसिद्ध कवयित्री भी रही। इन्हें भारत कोकिला या नाइटिंगेल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। इतना ही नहीं, आजाद भारत की उत्तर प्रदेश की ये सबसे पहली महिला राज्यपाल भी रही। अगर बात करें राष्ट्रीय महिला दिवस के इतिहास की, तो सर्वप्रथम राष्ट्रीय महिला दिवस 2014 में मनाया गया था। अब आप सभी लोगों के लिए एक प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कौन सी तारीख को मनाया जाता है, ये आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएं। ऐसी ही प्रमुख बातों को जानने के लिए जुड़े रहिए एसएससी उत्कर्ष क्लासेस के चैनल से। थैंक यू एवरीवन। जय हिंद, जय भारत।